राम राम सर ने एक वीडियो और लेके आ गया है। आज बेड़ांगे एक टंकी और खेता में हरियाली देखो, इसीलिए कहा जाता है रिवर हरियाली वाला, फल फूलों की डाली वाला। हरियाणा को सब तरफ हरियाली हरियाली। टंकी बेड़ दी अपन, देखो कैसे बेड़ी है। 2 पॉइंट दे दिए, एक यूनियन लाके 2 बालवाल, 2 लैट्रिन बाथरूम है, अलग अलग पॉइंट भी हैं। यू ओवरफ्लो ला दिया पूरा पिंतराला में, ऊपर मोरा मार के देखो नज़ारा हरियाली का, कैसा नज़ारा है। बहुत सुंदर नज़ारा है। धन्यवाद भाई।